क्या आपको पता है कि भूकंप क्यों आता है? आजकल देश में भूकंप की बहुत सारी घटनाएं सुनने और देखने को मिल रही है। आजकल बहुत ज़्यादा संख्या में भूकंप आ रहे हैं, जिससे लोग बहुत ही डरे सहमे रहते हैं। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि भूकंप क्यों आता है, चलिए बताते हैं। उसके पहले आप वीडियो को एक बार लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें। हमारी पृथ्वी के अंदर 7 तरह की प्लेट्स हैं जो लगातार घूम रही होती हैं। ऐसे में जब कभी भी ये प्लेट्स ज़्यादा टकरा जाती हैं, उसे जोन फॉल्ट लाइन कहा जाता है। यही नहीं, ज़्यादा दबाव पड़ने पर ये प्लेट्स टूटने लगती हैं और नीचे की एनर्जी बाहर आने का रास्ता खोजती है। यही कारण है कि पृथ्वी के अंदर उथल पुथल होता है और इसी उथल पुथल को, इसी कंपन को हम लोग भूकंप के नाम से जानते हैं। यही रीज़न है भूकंप आने का।